ये हम अभी इस गांव के नीचे उतर गए हैं और अभी भी घुटनों तक पानी है इस जगह पे। और ये जो लोग पीछे हमारे देख रहे हैं आप, ये लोग भी, इनके लिए कश्तियाँ आ गई हैं, ये भी आज इंशाल्लाह सब निकालेंगे। और हर गांव में हमारी कोशिश है, ये देखें अलज़मान फाउंडेशन की टीम जो है वो यहाँ पर जो है एक एक बंदे को भी आगे गाँव के अंदर, ये पूरी बस्ती है बहुत बड़ी, इधर पूरी कश्तियाँ आगे जाएंगी और आगे आगे लोगों को हम इंशाल्लाह निकालेंगे। और यकीन करें बहुत बुरी हालत है। अल्लाह ताला इन सब पे रहम इंशाल्लाह बराह रास्त फरमाएगा। ये देखें 3 कश्तियाँ हमारे साथ हो गई हैं और हम सब को लेकर जाएंगे। अब पूरा आज हमारा विज़िट इसी बात का है कि जहाँ जहाँ गांव में लोग फंसे हुए हैं उनको लेकर जाएंगे इंशाल्लाह।